दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि कंप्यूटर बिल्ड करने के बाद वो चालू नहीं हो पाता। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो कौन सी चीज़ें आपको चेक करनी है, आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। बहुत बार दिक्कत हार्डवेयर में नहीं होता है, आपके सेटअप में कुछ ना कुछ दिक्कत रह जाती है, कुछ ना कुछ चीज़ छूट जाती है जिस वजह से ये प्रॉब्लम आता है। कुछ भी और करने से पहले ये देखो कि पावर सप्लाई की जो स्विच है वो आपने दी है कि नहीं। बहुत बार ये छूट जाता है जिस वजह से ऑब्वियसली कंप्यूटर ऑन नहीं हो पाता। इसके साथ साथ जो एसी कॉर्ड है उसको भी चेक कर लो, उसको एक बार अच्छे से घुसा के देख लो कि कंप्यूटर चालू होती है कि नहीं। जब ये चेक कर लिया उसके बाद जितने भी पेरिफेरल्स है इनको डिस्कनेक्ट करो, जैसे कि माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, गेम पैड हो गया, जो भी आपने कनेक्ट करके रखा है उनको डिस्कनेक्ट कर दो। अगर ये सब भी फेल हो जाती है तब कंप्यूटर को खोलो और चेक करो कि 24 पिन ATX कनेक्टर को आपने प्लग इन किया है कि नहीं, जो CPU कनेक्टर है उसको प्लग इन किया है कि नहीं। अगर किया भी है फिर भी एक बार उनको खोल के फिर से लगाओ। बहुत बार ठीक से कनेक्ट नहीं हो पाता जिस वजह से कंप्यूटर चालू नहीं हो पाता। जब चेक कर ही रहे हो तब ग्राफिक्स कार्ड की जो पावर कॉर्ड है, जो पावर कनेक्शन है PSU के साथ, उसको चेक कर लो। साथ ही साथ जो सेटअप पावर कनेक्टर्स है उनको भी चेक कर लो। अगर ठीक से लगा भी हुआ है फिर भी एक बार उनको डिस्कनेक्ट करके फिर से लगाओ। अगर ये सब भी फेल हो जाती है तब एक बार पावर सप्लाई को चेक कर लो। पावर सप्लाई को चेक करने के लिए सबसे पहले जितने भी कनेक्टर्स मदरबोर्ड के साथ या फिर बाकी के कंपोनेंट्स के साथ कनेक्टेड है उनको खोल लो और जो 24 पिन ATX कनेक्टर है इसमें इन दो पिन्स को शॉर्ट करो। जैसे ही शॉर्ट करोगे पावर सप्लाई की जो फैन है वो चालू हो जाएगी। अगर चालू नहीं होती इसका मतलब पावर सप्लाई में कुछ प्रॉब्लम है। तो ये आपने चेक कर लिया। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पर आपको रैम्स को चेक करनी है। सबसे पहले देखो कि रैम्स प्रॉपरली प्लग्ड इन है या फिर नहीं उसके स्लॉट में। रैम्स को प्लग इन करना थोड़ा सा ट्रिकी होता है। अगर आप नए हो तो शायद आपने कुछ ना कुछ यहाँ पर गलती कर ही दिया होगा। तो एक बार देख लो कि रैम्स प्रॉपरली प्लग्ड इन है या फिर नहीं। अगर आपको लग रहा है ठीक है फिर भी उनको एक बार खोल लो, फिर नॉच को अलाइन करो और दोनों साइड से सिमिलर तरीके से प्रेस करके रैम्स को उसके स्लॉट में एंटर करवा दो। अब देखो कि कंप्यूटर ऑन हो रहा है कि नहीं। अगर कंप्यूटर अब भी ऑन नहीं हो रहा है तब क्या करना है, एक रैम को निकाल दो। अगर 2 रैम स्टिक्स लगा हुआ है तो एक को निकाल दो, फिर देखो ऑन होता है कि नहीं। अगर ऑन हो जाती है इसका मतलब एक रैम स्टिक इधर खराब है या फिर एक दूसरे के साथ जो रैम स्टिक्स है वो कंपेटेबल नहीं है। तो खराब है कि नहीं ये चेक करने के लिए जो पहला रैम स्टिक लगा हुआ था उसको निकाल दो और दूसरे वाले को लगा के देख लो कि कंप्यूटर चालू हो रही है कि नहीं। अगर इस बार भी चालू हो रही है इसका मतलब गारंटी है कि एक दूसरे के साथ जो रैम स्टिक्स है वो कंपेटेबल नहीं है। तो रैम्स को आपने चेक कर लिया। अब चेक करना है आपको ग्राफिक्स कार्ड को। अगर आपके CPU में इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है तो ग्राफिक्स कार्ड को कम्प्लीटली डिस्कनेक्ट कर दो और चेक करो कि कंप्यूटर ऑन होती है कि नहीं। बहुत बार ग्राफिक्स कार्ड डिफेक्टिव होती है, इस वजह से कंप्यूटर ऑन नहीं होता और पोस्ट नहीं कर पाता। अगर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स नहीं है तो कोई और ग्राफिक्स कार्ड लगा के ही आपको चेक करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर इतना सब कुछ करने के बाद भी आप देख रहे हो कि कंप्यूटर चालू नहीं हो रहा है, अब आपको प्रोसेसर पे जाना है। प्रोसेसर को एक बार खोल दो सॉकेट से और फिर से एक बार लगाओ। प्रोसेसर बहुत बार ठीक से नहीं बैठता है जिस वजह से प्रॉब्लम होती है। तो प्रोसेसर को आपको निकालना है और फिर से लगानी है। तो प्रोसेसर को निकालने के लिए डेफिनेटली आपको CPU कूलर को खोलना होगा। उसके बाद प्रोसेसर को एक बार खोलो और लगाओ। और जब CPU कूलर को इंस्टॉल कर रहे हो और CPU कूलर की जो फैन कनेक्टर है उसको मदरबोर्ड के साथ प्लग इन कर रहे हो, देख लो कि जिस हेडर पे प्लग इन कर रहे हो वो CPU फैन का ही हेडर है कि नहीं। बहुत बार केस फैन हेडर्स में हम कनेक्ट कर देते हैं और जिस वजह से कंप्यूटर पोस्ट नहीं हो पाता, तो डिफरेंट प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर अब भी फेल हो जाए, कंप्यूटर ऑन नहीं हो रहा है, इसके बाद एक चीज़ हो सकती है कि मदरबोर्ड के साथ जो प्रोसेसर आपने लिया है दोनों एक दूसरे के साथ कंपेटेबल नहीं है। शायद बायोस अपग्रेड से ही वो कंपेटेबल होगा, ऐसा भी हो सकता है। सिर्फ सॉकेट में प्रोसेसर घुस गया इसका मतलब वो कंपेटेबल हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो जब आप मदरबोर्ड एंड प्रोसेसर परचेस कर रहे हो तब ये देख लो कि वो एक दूसरे के साथ कंपेटेबल है कि नहीं, या फिर कंपेटेबिलिटी के लिए बायोस अपडेट की तो ज़रूरत नहीं है, ये सब चेक कर लो। और ये सब आप कैसे चेक कर पाओगे, आप PC पार्ट पीकर जैसे वेबसाइट्स का यूज़ कर सकते हो, वहाँ पे सब कुछ आपको डिटेल में मिल जाएगा। अगर बायोस अपडेट चाहिए तब जहाँ से आप परचेस कर रहे हो मदरबोर्ड को उनको बता दो, वो आपके लिए बायोस अपडेट कर देंगे। अगर आपने मदरबोर्ड मंगवा लिया फिर देख रहे हो कि आपको बायोस अपडेट चाहिए तो आपको एक कंपेटेबल चीप प्रोसेसर परचेस करना पड़ेगा, या फिर जहाँ से लिया है मदरबोर्ड को वहाँ पर जाके बताओ। अगर वो लोग आपके लिए काम कर देते हैं तो बहुत ही बढ़िया, अदरवाइज आपको एक अलग से प्रोसेसर ही परचेस करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है।
इनकम्पेटेबल प्रोसेसर्स के साथ आप बायोस अपडेट नहीं कर पाओगे, आपको कॉम्पेटेबल प्रोसेसर ही लगाना पड़ेगा। उसके बाद बायोस अपडेट करो, फिर जो महंगा प्रोसेसर आपने परचेस किया है उसको लगाओ। However, कुछ महंगे मदरबोर्ड्स में फ्लैशबैक का ऑप्शन होता है। अगर ये ऑप्शन आपके मदरबोर्ड में है तो इनकम्पेटेबल प्रोसेसर्स के साथ भी आप उसमें बायोस अपडेट कर सकते हो, पर ये थोड़े से महंगे मदरबोर्ड्स में आपको मिलेगा। जो कैजुअल सस्ते मदरबोर्ड्स हैं, जो बजट रेंज में है, वहाँ पर आपको ये जनरली नहीं मिलता है। एनीवे, अब बायोस अपडेट को हम साइड में करते हैं। अगर कंप्यूटर चालू नहीं हो रही है तो एक चीज़ और हो सकती है कि जो एड ऑन कार्ड ग्राफिक्स कार्ड के अलावा आपने लगा रखा है, अगर लगाया है तो उसमें कुछ दिक्कत है, तो एड ऑन कार्ड को भी निकाल के ट्राई करो। एड ऑन कार्ड जैसे कि इथरनेट कार्ड हो गया, साउंड कार्ड हो गया, या फिर कोई और स्पेसिफिक काम के लिए कोई और कार्ड अगर है, तो अगर आपने वो लगा रखा है तो उसको निकाल के एक बार चेक करो कि कंप्यूटर ऑन हो रही है कि नहीं। अगर सब कुछ फेल हो जाए तो ऐसा हो सकता है कि जो हार्डवेयर आपने परचेज किया है उसमें कुछ डिफेक्ट है। आजकल मदरबोर्ड्स में कुछ लाइट्स आती हैं जो ये इंडिकेट करता है कि कौन से कंपोनेंट पे डिफेक्ट है, तो आप उन लाइट्स की पैटर्न को देखो और उसके बाद मदरबोर्ड की मैनुअल में चेक करो कि उस पैटर्न का क्या मतलब है। अगर ये लाइट्स नहीं है तो मदरबोर्ड बीपर का आप यूज़ कर सकते हो। मदरबोर्ड बीपर एक छोटा सा स्पीकर टाइप का चीज़ आता है, छोटा सा एक बजर आता है जिसको आपको मदरबोर्ड के साथ प्लग इन कर लेना है। ये शायद आपके पास पुराना होगा भी, क्योंकि कुछ सालों पहले मदरबोर्ड्स के साथ ये दिया जाता था। आज की डेट में मदरबोर्ड्स के साथ ये जनरली नहीं मिलता है। अगर मिला है तो बहुत ही बढ़िया, इसको लगा के देखो कि कौन सा बीप कोड आ रहा है। फिर उस बीप कोड को मदरबोर्ड के मैनुअल के साथ देखो कि डिफेक्ट कहाँ पे मदरबोर्ड बता रहा है। एक पर्टिकुलर बीप पैटर्न के साथ एक पर्टिकुलर कंपोनेंट को वो डिनोट कर देता है। तो ये सब कुछ आपको मैनुअल पे मिल जाएगा। तो इसी के साथ दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो कहीं पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो मुझसे कमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ सकते हो, मैं उसका आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल है उसको भी ऑन कर दो। इसी के साथ दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। गुड बाय।